हेलो बच्चों, आज हम बर्ड्स नेम यानी पक्षियों के नाम का पहला पार्ट पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये है क्रो। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। क्रो यानी कौवा। नेक्स्ट है पिजन। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। पिजन यानी कबूतर। नेक्स्ट है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। स्पैरो यानी गौरैया। नेक्स्ट है कुक्कू। कुक्कू को हिंदी में कोयल कहते हैं। कुक्कू यानी कोयल। नेक्स्ट है पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। पीकॉक यानी मोर। नेक्स्ट है पीहेन। पीहेन को हिंदी में मोरनी कहते हैं। पीहेन यानी मोरनी। नेक्स्ट है वल्चर। वल्चर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। वल्चर यानी गिद्ध। नेक्स्ट है पैरट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। पैरट यानी तोता। नेक्स्ट है हुपू। हुपू को हिंदी में हुदहुद कहते हैं। हुपू यानी हुदहुद। नेक्स्ट है किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में रामचिरैया कहते हैं। किंगफिशर यानी रामचिरैया। नेक्स्ट है क्रेन। क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। क्रेन यानी सारस। नेक्स्ट है हेरॉन। हेरॉन को हिंदी में बगुला कहते हैं। हेरॉन यानी बगुला। नेक्स्ट है ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। ऑस्ट्रिच यानी शुतुरमुर्ग। नेक्स्ट है पार्ट्रिज। पार्ट्रिज को हिंदी में तीतर कहते हैं। पार्ट्रिज यानी तीतर। नेक्स्ट है गूज। गूज को हिंदी में कलहंस कहते हैं। गूज यानी कलहंस। नेक्स्ट है फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हिंदी में राजहंस कहते हैं। फ्लेमिंगो यानी राजहंस। नेक्स्ट है पेलिकैन। पेलिकैन को हिंदी में जल पक्षी कहते हैं। पेलिकैन यानी जल पक्षी। नेक्स्ट है बैट। बैट को हिंदी में चमगादड़ कहते हैं। बैट यानी चमगादड़। नेक्स्ट है आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। आउल यानी उल्लू। नेक्स्ट है वुडपेकर। वुडपेकर को हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। वुडपेकर यानी कठफोड़वा।
उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।